सब्सक्राइब करने के बाद बेल का बटन दबाएं और मेरे वीडियो सबसे पहले पाएं। नमस्कार दोस्तों। आज का टॉपिक है हम लोग कैसे खुद का साइलेंसर को मॉडिफाई कर सकते हैं। मेरे वीडियो एंड तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। ये वाला नॉर्मल साइलेंसर है। थोड़ा सा आवाज़ और देख लीजिए कैसा है। ये वाला साइलेंसर ओरिजिनल है। इसको काट के बनाया है ऐसा। थोड़ा सा देख लीजिए। आप अगर ऐसा करना चाहते हैं तो गैस होल्डर के पास ही जाइए, ठीक है। और मेरे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। आज के लिए इतना ही।